क्या आपने देखा कि वास्तव में इस पक्षी के साथ क्या हुआ? पेरेग्रीन फाल्कन पृथ्वी पर रहने वाले सबसे तेज जानवर है, जो 320 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार तक पहुंचने में सक्षम है। जब वे शिकार को पकड़ने के लिए बिजली की रफ्तार से गोता लगाते हैं, तब वे अन्य विशाल से विशाल जानवर से भी नहीं डरते, चाहे वो शेर या ईगल ही क्यों ना हो। जब ये उड़ते हैं तो इनका सेब एक फाइटर जेट की तरह होता है। अमेरिका की B-2 बॉम्बर एयरक्राफ्ट का डिजाइन इसी पक्षी से इंस्पायर्ड है।